दिन भर की थकान के बाद आपके शरीर को कम से कम 6 से 8 घंटे की नींद अवश्य चाहिए, ताकि उसे आराम मिल सके और अगली सुबह वो पूरी ऊर्जा के साथ अपने सभी कार्यों को पूर्ण करने में आपकी मदद कर सके। लेकिन कई बार कुछ कारणों के चलते आप अपनी नींद पूरी नहीं कर पाते हैं, जिसमें प्रमुख कारण खर्राटे हैं। जब बिस्तर पर आपका साथी या परिवार का कोई सदस्य जोर जोर से खर्राटे ले रहा हो, तब तो समझो पूरी रात नींद में व्यवधान होता है और आप ठीक से सो नहीं पाते। इसी प्रकार आपके खर्राटों से भी औरों को परेशानी होती है, जिसके कारण सुबह आपको काफ़ी लज्जित होना पड़ता है जब कोई आपको इस बारे में बोलता है। अगर आप भी इन कारणों से परेशान हैं तो जानिए कुछ आसान से उपाय जिसकी वजह से आप अपने खर्राटों की परेशानी से निजात पा सकेंगे। खर्राटों से बचने के लिए रात के वक्त आपको अपने खान पान में कुछ बदलाव करने की ज़रूरत है, जिसमें खास तौर पर कुछ ऐसी चीज़ों से परहेज करना होगा ताकि आपकी श्वास नली में किसी भी प्रकार का कोई भी व्यवधान उत्पन्न न हो, वायु का आवागमन ठीक ढंग से हो सके और नींद में खर्राटे आपसे दूर रहे और आप बहुत ही प्यारी नींद प्राप्त करें। रात के वक्त जिन चीज़ों के सेवन से आपको बचना है वो है डेयरी उत्पाद, मैदे की बनी हुई तथा मीठी चीज़ें, अत्यधिक चॉकलेट, अधिक तेल मसाले से बने पदार्थ, तली हुई चीज़ें, बाजार में उपलब्ध तैयार खाद्य पदार्थ और अल्कोहल। आप जानिए खर्राटों की मुख्य दवा जो आपकी नाक फेफड़ों को साफ रखकर खर्राटों से बचाने में आपकी काफ़ी मदद करेगी, आपको भरपूर नींद लेने में मदद करेगी। इसे बनाने के लिए आपको जो चाहिए वो है 4 गाजर, 1 सेब फल, नींबू और अदरक। बस अब इन चारों को एक साथ मिक्सर या ब्लेंडर में पीसकर जूस बना लें। इस जूस को प्रतिदिन पीने से आपके खर्राटों में कमी आएगी और आप चैन की नींद ले सकेंगे। प्यारे दोस्तों, उम्मीद है कि आपको मेरे द्वारा बताई गई इस जानकारी से संतुष्टि प्राप्त हुई होगी। अगर आपको लगता है कि ये जानकारी आपके लिए काफ़ी फायदेमंद है तो आप अपनों से भी अवश्य शेयर करें और आपकी कोई भी उलझन है वो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर से ज़रूर अवगत कराएं, ताकि अगले वीडियो में मैं आपकी उन्हीं उलझनों का समाधान लेकर आपके सामने उपस्थित हो सकूं। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद।